अरे मोटे तूने मुझे एक ऐसी पनडुब्बी दी, ये तो पानी में डूब गई। ये कच्ची मिट्टी की पनडुब्बी कहाँ से चलेगी? ये देख, ये पूरी पक्की मिट्टी की पनडुब्बी है। देख, अभी मैं इसको कलर करता हूँ, फिर तेरी आंखों के सामने इसको पानी में चला के दिखाऊंगा। अभी देखना इस पानी में मेरी पनडुब्बी कैसे चलती है। देखा तूने, मेरी पनडुब्बी चल गई ना। अब इसी बात पे सब लोग वीडियो को लाइक कर दो।